This is beautiful. गुड मॉर्निंग इंटरनेट। सबसे पहले सबको अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर से होंगे, खैर खैरियत से होंगे। अच्छा जी, कल रात जो है हम 12:30 से 1 बजे करीब जो है हम पहुँचे अपने एक दोस्त के चाचा के दोस्त के घर के ऊपर। उन्होंने बड़ा इंसिस्ट करा, बड़ा बोला, फिर जाके हम उनके पास आए। तो हमारी बाइक जो है वो पीछे इस वक्त उनके गराज में खड़ी हुई है और आज जो है टोरंटो नायग्रा फॉल वगैरह एक्सप्लोर करने का दिन है। तो मगर उससे पहले एक काम है, वो काम करने जाना है, क्योंकि मुझे जो लगा है वो ये कि हमारी पास्ट फ्यू वीडियोस के अंदर हमारी वॉइस क्वालिटी जो है वो बुरी थी। तो उसके लिए मैंने रोड्स का जो माइक है उसका बंदोबस्त करा है और वो अब लेने जाऊंगा यहाँ पे बेस्ट बाय की तरफ। तो वो लेके इंशाल्लाह उससे वॉइस क्वालिटी जो है वो बेहतर हो जाएगी। पास्ट वीडियो के लिए जहाँ पे वो स्टैटिक या बूम्स वगैरह थे तो मैं उसके लिए अपोलोजाइज़ करना चाहता हूँ सबसे, कि जो क्वालिटी मैं एक्सपेक्ट कर रहा था वो नहीं हो सकी। मगर अब इंशाल्लाह कोशिश कर रहे हैं। आई मीन, जैसे आपको पता है कि सफ़र के ऊपर हूँ और मैं नया ये व्लॉगिंग शुरू करी है, तो एक्सपेक्ट कर सकता हूँ कि इसके अंदर खामियाँ तो होंगी, गलतियाँ तो होंगी। तो अभी जो है वो हम रेडी करके जो है हम जा रहे हैं। तो इंशाल्लाह ताला फिर मुलाकात करते हैं। सबसे पहले तो सबको अस्सलाम वालेकुम। तो अच्छा जी, सबसे पहले तो हम, क्योंकि फ्यूल हमें कम रखना है बाइक के अंदर कल देने के लिए, कैन नॉट बी मोर देन 1 गैलन। तो मैं बेयर मिनिमम के ऊपर इस टाइम पे रखे हुए हैं, ऑलमोस्ट फिनिश के ऊपर। तो आज के लिए हमें देखभाल के फ्यूल भी डलवाना पड़ेगा ताकि वो ओवरफिल ना हो जाए और कल प्रॉब्लम ना हो। तो उस हवाले से अब जो है हम अपना सफ़र की इब्तिदा करने चलते हैं। सबसे पहले तो हम फ्यूल डलवाते हैं बाइक के अंदर और फिर उसके बाद हम जो है नायग्रा फॉल्स की तरफ निकलते हैं। तो गैस स्टेशन के लिए हम शुरुआत करते हैं सबसे पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ओके, टेक्निकली लास्ट नाइट जो थी वो पहली रात थी हमारी कनाडा के अंदर, और हमने जो था हमने पीस ब्रिज से ट्रैवल करा था और फिर हम जो है यहाँ पे आए अपने एक जानने वाले के घर के ऊपर। यहाँ पे मैं रुका हुआ हूँ नेक्स्ट 2 दिन के लिए और अब जो है नायग्रा फॉल की मैं राइड करने का प्लान करे हुए हूँ। मगर सबसे पहले फ्यूल, फिर साथ साथ मुझे जो है वो माइक का भी करना है, तो वो भी देखेंगे, क्योंकि मुझे वॉइस क्वालिटी जो है वो ज़्यादा मज़ा नहीं कर रही। बार बार पॉपिंग साउंड हैं और पहले से तो बेहतर है। डे 1 के ऊपर तो बिल्कुल ही वॉइस नहीं थी। अब जो है कम से कम इतना है कि वॉइस तो है, मगर ये पॉपिंग भी दूर करनी है। तो आज का सफ़र जो होगा वो बेसिकली हम प्लान ये है कि नायग्रा फॉल्स और फिर टोरंटो। डिफरेंस ये है कि दोनों अपोजिट डायरेक्शन में एक दूसरे के, जिस जगह पे मैं रुका हूँ। तो मगर सबसे पहले फ्यूल स्टेशन। रेड बुल की हाल है भाजी? ਉਹ ਇੱਥੇ ਪੈਕਿੰਗ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੈਗੀ ਹੈ ਦੀ? ਓਹੋ, ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ? ਵਧੀਆ ਜੀ, ਵਧੀਆ। ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ? ਜੀ ਟੈਕਸਸ ਤੋਂ जी। अभी अपन राइड करके जा रहे हैं, इतने आए टोरंटो, फिर इंशाल्लाह
संडे ਨੂੰ ਫਲਾਈਟ ਹੈਗੀ ਸਕਾਟਲੈਂਡ ਦੀ मी एंड मेरी बाइक ट्रिप पे निकले आहो जी रोड ते फ्रॉम देयर ऑल द वे टू पाकिस्तान इंडिया ऑल द प्लेसेस फ्रॉम द रोड जी क्या बात है जी पाजी चलें ठीक है इंशाल्लाह मिलते हैं टेक केयर सरदार पाजी थे अच्छे बंदे लग रहे थे यार और अपने बंदे देख के देसी बंदे देख के वैसे भी अच्छी फीलिंग होती है ऑलराइट लेट्स गो अब जो है हम नायग्रा फॉल्स की तरफ निकलते हैं I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. इधर for some reason हवा बहुत ज़्यादा है खैर एनीवे ये यहाँ पे एक और ब्रिज आया है क्या नाम है सर्च करके बता दूँगा नीचे जो होगा वो लिखा हुआ होगा इसका नाम इंशाल्लाह वीडियो के अंदर होपफुली आई डोंट फॉरगेट तो सर्च कर लूँगा इसका नाम मुझे नहीं मालूम अभी ओके अब हम जो है नायग्रा फॉल्स वाली जगह पे पहुँच चुके हैं जो कि आप सिर्फ नायग्रा फॉल्स देख सकते हैं यहाँ से कनाडा की साइड के ऊपर है हम यस तो लेट्स गो सी व्हाट वी केम हियर टू सी इस साइड के ऊपर ये सारे कैसीनोज वगैरह चीज़ें नज़र आ रही होंगी सो अच्छा ये सिटी जो है नायग्रा फॉल्स फॉल तो है ही है मगर सिटी के नाम भी नायग्रा फॉल्स है ये अबाउट रफली 90,000 लोग यहाँ पे रहते हैं द पॉपुलेशन ऑफ दिस सिटी इज़ 90,000 पीपल विच इज़ ऑन द बॉर्डर ये बॉर्डर पे है यूएस और कनाडा के ये कनाडा के साइड है न्यूयॉर्क वाला साइड आपको दिख रहा है वहाँ पे फॉल ऑलरेडी मुझे यहाँ से दिख चुका है दरख्तों के बीच में से राइट देयर ये सामने फॉल गिर रहा है व्हाट अ डैम व्यू यार पहले यहाँ से वो देखे सामने जो है वो फॉल का व्यू है ओह माय गॉड अब यहाँ से हम पार्किंग देखेंगे और वो साइड के ऊपर दूसरा वाला है वो ये न्यूयॉर्क आई थिंक यूएस वाला साइड है हाँ और वो कनाडा वाला साइड है राइट देयर This is beautiful. ये जो है पूरा नायग्रा फॉल्स आपके सामने यहाँ पे and this right there ये पूरा वो नायग्रा का हिस्सा है जो कि यहाँ से चल के वहाँ तक जाता है और उधर फॉल होता है मैं एक स्पॉट देख रहा हूँ जो मैंने सर्च करी थी वहाँ पे मैं बाइक को खड़ी कर सकता हूँ एंड आई शुड बी एबल टू फ्लाई द ड्रोन सोचा था कि कहीं और करूँगा बट स्क्रू इट यहाँ पे पार्क करते हैं देखते हैं जगह कम से कम शैडो में तो मिल जाए भाई छाँव में अपनी मस्तानी को जो है खड़ा करेंगे ओके पार्किंग की स्पॉट तो हमें मिल गई है अब जो है वॉक करके उधर जाते हैं ओके एज प्रॉमिस्ड
हम नायग्रा फॉल्स की तरफ आ चुके हैं। यहाँ से नायग्रा फॉल्स शुरू होता है और दिस इज़ अ कैनेडियन साइड। और अब जो है हम आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। तो ये हम कनाडा वाला साइड जो है नायग्रा फॉल्स का जगह के ऊपर आ चुके हैं। यू कैन सी द बोट, ये जो है कैनेडियन बोट राइट देयर। यू कैन सी वो यूएस वाला साइड है उधर, ये कनाडा का साइड है। तो अभी जो है इस टाइम पे हम लोग कनाडा वाले साइड के नायग्रा फॉल्स के ऊपर एज प्रॉमिस। पीछे आप देख सकते हैं कि नायग्रा फॉल्स का जो फॉल है वो आपको दिख रहा होगा। You could also see the boat down here. ओके जी, अब जो है नायग्रा फॉल्स की तरफ हम जो थे, जो आने का हमने कहा था। मैंने बोट टूर का देखा तो दिन में 4 या 5 चलते हैं, मगर उनके अंदर वेटिंग जो है अनदर कपल ऑफ आवर्स की है। तो मैंने यही डिसाइड करा टू मच वेट हो जाएगा, वर्थ इट नहीं है। तो अब यही सोचा है कि थोड़ा सा यहाँ पे फ़ोटोशूट जो है, पिक्चर्स वगैरह ले लूँ मेमोरी के लिए, और फिर यहाँ से चल के जो है वापसी निकला जाए और टोरंटो की तरफ चलते हैं। अब जो है आई थिंक यहाँ के लिए बहुत है, अब हम यहाँ से चलते हैं इंशाल्लाह। यहाँ से निकल के हम जो है टोरंटो की तरफ अपनी राइड करते हैं, टोरंटो आपको दिखाते हैं। और फिर उसके बाद जो है कल बिग डे है, बाइक हैंड ओवर करनी है शिपमेंट वालों को, तो उसके बारे में आपको बताएंगे। चलें तो अब यहाँ से चलते हैं। तो अब जो है यहाँ से हम रवाना होते हैं, चलें मस्तानी को दिखाते हैं। और ये रही हमारी मस्तानी, रेडी टू रोल। चलें अब यहाँ से निकलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ओके तो चलें। $35 पार्किंग की एंट्री थी। चलें, और अब जो है हम यहाँ से निकलते हैं। बहुत गजब का व्यू है। ये जो इधर से राइड चलती है ना, बहुत प्यारी व्यू है। ओके
पूरा मिस्ट जो है वो मुंह के ऊपर आ रही है। चले तो सोचा अब ये है कि वापसी यहाँ से घर की तरफ ही जाते हैं और फिर नाइट के अंदर जो है या कल, क्योंकि कल जब हम वहाँ पे जाएंगे वैसे भी बाइक देने टोरंटो की तरफ, तो कल ही टोरंटो एक्सप्लोर करें तो वाइज रहेगा, वरना दो बार चले जाएंगे तो बैठ के थोड़ी एडिटिंग कर लेंगे तो वो बेहतर है। आई थिंक ये वाइज डिसीजन रहेगा। आगे अगर कुछ गलत हुआ तो ठीक है, बस गलत है तो गलत है। Oh yes sir, going all the way to Scotland. I just rode around Texas in October. Nice. Mexico, down south. You went to the Guadalupes? I rented a bike down there. Ah, nice. Beautiful. Oh, you're in the West Texas or Houston area? I got earplugs. West Texas or Houston area? Dallas through the west. Ah, okay. You too. Stay out of trouble, brother. All right, brother. Yeah, have a good one. All right. Stay safe. Be safe out there. अब जो है हमारा 1 घंटे का सफ़र रह गया। फ्यूल हमने डलवा लिया है जस्ट इन केस हमें उसकी ज़रूरत है। तो अब सोच रहे हैं इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। तो इंशाल्लाह इस व्लॉग को यहाँ पे आप ऐड करते हैं हम लोग। उम्मीद करता हूँ आप सबको ये मेरा ब्लॉग आज का पसंद आया होगा। अब वापसी मैं घर जा रहा हूँ। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ डू लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल एंड शेयर विद योर फैमिली। और उम्मीद करता हूँ कि आप सबको मेरी ये जर्नी अभी तक अच्छी लग रही है। तो चलें अभी के लिए सबको खुदा हाफिज़, शब खैर एंड गुड नाइट। मिलते हैं ब्रेक के बाद।